ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ଏହି ମଡ୍ୟୁଲରେ ତୁମକୁ କିଛି ନୂଆ ତଥ୍ୟ ବିଷୟରେ କୁହାଯିବ। ଏହି ମଡ୍ୟୁଲରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଏହା ଧ୍ୟାନ ଦେବ କି ତୁମମାନଙ୍କୁ କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ପଚରାଯିବ ଯାହାକୁ ତୁମେମାନେ ଏହି ଭାଗରେ ଶିଖିନଥିଲ କିମ୍ବା ତୁମମାନଙ୍କୁ ପଢ଼ା ଯାଇନଥିଲା। ସେହିପରି ସେହିସବୁର ଉତ୍ତର ତୁମମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ କୁହାଯିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଇମ୍ପ୍ରେସର ଏଡଭାନ୍ସ ଭାଗ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ଏଥିରେ ତୁମମାନଙ୍କୁ ସେହିସବୁ ଅପସନ୍ ବିଷୟରେ ଦିଆଯିବ ଯେଉଁଗୁଡ଼ିକୁ ତୁମେ ଇମ୍ପ୍ରେସର ପ୍ରଥମ ଭାଗରେ ଶିଖିଥିଲ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଲାଇନ୍ ଏଣ୍ଡ ଫିଲିଂ ଟୁଲବାର୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ତୁମେ ଲାଇନ୍ ଏଣ୍ଡ ଫିଲିଂ ଟୁଲବାର୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ଯେକୌଣସି ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ଚିତ୍ରର ଫର୍ମାଟିଂ କରିପାରିବ ଏବଂ ସେହିପରି ଏହାର ଡିଜାଇନ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଚେଞ୍ଜ କରିପାରିବ। ତୁମକୁ ଆଗରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଚିତ୍ରକୁ ଦେଖ। ଏହି ଚିତ୍ରକୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ କିମ୍ବା ସ୍ଲାଇଡ୍ ବାର୍ କୁହାଯାଏ। ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ତୁମକୁ ସେହିସବୁ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଦେଖାଇଥାଏ ଯେଉଁଥିରେ ତୁମେ କାମ କରୁଥାଅ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ୍ ବାର୍କୁ କେମିତି ଲୁଚାଯିବ କିମ୍ବା ଦେଖାଯିବ ତାହା ବିଷୟରେ ଶିଖିବା ଏବଂ ତୁମେ ଏହାର ବକ୍ସର ସାଇଜ୍କୁ କେମିତି ବଢ଼ାଯିବ କିମ୍ବା କମାଯିବ ତାହା ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଜାଣିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍କୁ ଲୁଚାଇବା ପାଇଁ କିମ୍ବା ଦେଖାଇବା ପାଇଁ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ଏଇଠାରେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ପାଖରେ ଥିବା ବିନ୍ଦୁ ପାଖକୁ ତୁମେ କର୍ସର୍କୁ ଆଣ ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ଲୁଚି ଯାଇଛି। ସେହିପରି ଯଦି ଏଠାରେ ବାମ ପାଖରେ ଥିବା ବିନ୍ଦୁ ଉପରେ ଆଉ ଥରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛ ତେବେ ଏହା ପୁନର୍ବାର ଆସିଯିବ। ସେହିପରି ତୁମେ ଭ୍ୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର ଏବଂ ଏଇଠାରେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ଉପରେ ଯଦି ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କରୁଛ ତେବେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଠାରେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ମଧ୍ୟ ଲୁଚି ଯାଇଛି ଏବଂ ଏହାକୁ ପୁନର୍ବାର ପାଇବା ପାଇଁ ପୁନର୍ବାର ଭ୍ୟୁ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍କୁ ଆଉ ଥରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ଏହା ପୁନର୍ବାର ଆସିଯିବ। ଏବେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ର ସାଇଜ୍କୁ କମେଇବା ପାଇଁ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ଏଇଠାକୁ ଆଣ। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଠାରେ ଦୁଇଟି ଏରୋ ବିଶିଷ୍ଟ ଗୋଟିଏ ମାର୍କ ଆସୁଛି। ଏଇଠାରେ ତୁମର ମାଉସ୍ କିମ୍ବା ଟଚ୍ ପ୍ୟାଡ୍ର ବାମ ବଟନ୍କୁ ଦବାଇ ରଖି ଯଦି ତୁମେ ବାମକୁ ଟାଣୁଛ ତେବେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ର ସାଇଜ୍ କମ୍ ହୋଇଯିବ। ସେହିପରି ଯଦି ଏଠାରେ ପୁନର୍ବାର ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ରଖି ତୁମର ମାଉସ୍ କିମ୍ବା ଟଚ୍ ପ୍ୟାଡ୍ର ବାମ ବଟନ୍କୁ ଦବାଇ ରଖି ଡାହାଣକୁ ଟାଣୁଛ ତେବେ ଏହାର ସାଇଜ୍ ବଡ଼ ହୋଇଯିବ ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ଏହିପରି ଭାବରେ ତୁମେ ଏହାର ସାଇଜ୍କୁ କମ୍ କିମ୍ବା ବେଶୀ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଅପସନ୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ତୁମେ ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଅପସନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମର ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଫାଇଲ୍ ବିଷୟରେ ସୂଚନା ପାଇପାରିବ, ଯେମିତିକି ଫାଇଲ୍ କେବେ ସେଭ୍ ହୋଇଥିଲା, ଫାଇଲ୍ର ସୂଚନାଗୁଡ଼ିକ ଜାଣିପାରିବ, ଯେମିତିକି ସେଠାରେ କେତୋଟି ସ୍ଲାଇଡ୍ ଅଛି, ସେଠାରେ କେତୋଟି ଶବ୍ଦ ଅଛି, ସେଠାରେ କେତୋଟି ପାରାଗ୍ରାଫ୍ ଅଛି, ଫାଇଲ୍ର ସାଇଜ୍ କ'ଣ ଇତ୍ୟାଦି ବିଷୟରେ ତୁମେ ଜାଣିପାରିବ। ସେହିପରି ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ରେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ଅପସନ୍ ରହିଥାଏ, ଯେପରିକି ଜେନେରାଲ୍, ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍, ସିକ୍ୟୁରିଟି, ଷ୍ଟାଟିଷ୍ଟିକ୍ସ ଇତ୍ୟାଦି। ତୁମେ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ କେତୋଟି ମାଧ୍ୟମରେ ପ୍ରିଣ୍ଟ କରିପାରିବ? ତୁମେ ଗୋଟିଏ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଦୁଇଟି ମାଧ୍ୟମରେ ପ୍ରିଣ୍ଟ କରିପାରିବ। ପ୍ରଥମଟି ତୁମେ ମେନୁବାର୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ଏବଂ ଦ୍ୱିତୀୟଟି ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ବ୍ୟବହାର କରି ପ୍ରିଣ୍ଟ ବାହାର କରିପାରିବ। ତୁମେ ଯେତେବେଳେ ମେନୁବାର୍ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ପ୍ରିଣ୍ଟ ନେବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ସେତେବେଳେ ତୁମକୁ ଫାଇଲ୍ ମେନୁ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମକୁ ପ୍ରିଣ୍ଟ ଅପସନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ହେବ ଏବଂ ପ୍ରିଣ୍ଟର୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବ।
एवं तुम्हें तुम्हार प्रिंट आउट नहीं पार। तुम्हें प्रिंट करिबा पाई केउं शॉर्टकट कमांड रो व्यवहार करिबो? तुम्हें प्रिंट करिबा पाई शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस पी बटन रो व्यवहार करिबो। कौन तुम्हें जानी छो आमे टेम्पलेट रो व्यवहार कहीं की करू? तुम्हें टेम्पलेट ऑप्शन द्वारा टेम्पलेट तैयारी करि परिबो एवं परे आवश्यक समय रे एहा को व्यवहार करि परिबो। साधारण भावरे कहिले टेम्पलेट तुमको आगर करथिबा काम गुड़ी को देखाई थाए एवं तुम्हें एहा को पुनर्बार आवश्यक समय रे व्यवहार करि परिबो एवं टेम्पलेट को तुम्हें तुम्हारे डॉक्यूमेंट रे मध्यम पेस्ट करि परिबो। वर्तमान तुम्हें तुम्हारे कंप्यूटर रा स्विच ऑन कर एवं तुम्हारा इंप्रेस फाइल को ओपन कर। वर्तमान आस देखिबा आजिरो क्लास रे तुम्हें कौन सिखिबो? आजिरो क्लास रे तुम्हें एडिट एवं व्यू मेनू रो रही जाइतिबा ऑप्शन गुड़ी का विषय रे सिखिबो, जेमिति की पॉइंट्स, ग्लू पॉइंट्स, फील्ड, लिंक, प्लग इन, इमेज मैप इत्यादि विषय सिखिबो। एही समस्त ऑप्शन गुड़ी को एडिट मेनू रो अटे। तुम्हें व्यू मेनू रो जो ऑप्शन गुड़ी को सिखिबो ता हेउची गाइड, कमेंट्स, नेविगेटर एवं जूम विषय मध्य सिखिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते जाओ एवं प्रथम स्लाइड रे तुमको देखा जाइतिबा भली पाराग्राफ को टाइप करो एवं तापरे तुम्हारे शिक्षक को देखाओ। कौन तुम्हें समस्ते पाराग्राफ को टाइप करी देलो कि? वर्तमान तुम्हें समस्ते 10टी नुआ स्लाइड इनसर्ट करो। कौन तुम्हें समस्ते स्लाइड गुड़ी को इनसर्ट करी देलो कि? तापरे तुम्हें समस्ते गैलरी ऑप्शन रो व्यवहार करी स्लाइड 2 रु 8 पर्यंत अलगा अलगा चित्र गुड़ी को इनसर्ट करो एवं सेथिरे किछि फॉर्मेटिंग करो एवं तापरे तुम्हारे शिक्षक को देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सीख। वर्तमान नुआ स्लाइड को इनसर्ट करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर को स्लाइड पेन पाखो को आनी राइट क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि तापरे न्यू स्लाइड ऊपर क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो गोटे नुआ ब्लैंक स्लाइड आसी जाइछि एवं एहा को ब्लैंक स्लाइड करिबा पई स्लाइड लेआउट को जाई ब्लैंक स्लाइड ऊपर गोटे थरो क्लिक कर। एहा परे पुनर्बार स्लाइड पेन को आसी राइट क्लिक करो एवं न्यू स्लाइड ऊपर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो आ गुटे नुआ स्लाइड आसी जाइछि सेई परी आ गुटे नुआ स्लाइड इनसर्ट करो या द्वारा चतुर्थ स्लाइड आसी जिवो सेई परी आउ थरे आ गुटे नुआ स्लाइड इनसर्ट करो सेई परी आ गुटे नुआ स्लाइड इनसर्ट करो सेई परी वीडियो रे देखाइ थिया भली तुम्हें नुआ स्लाइड एभली भाव इनसर्ट करि परिबो जे भली वीडियो रे देखा जाइछि एभली स्लाइड पेन को आसी राइट क्लिक करो एवं न्यू स्लाइड ऊपर क्लिक करो एई परी 10टी स्लाइड इनसर्ट करो जे भली वीडियो रे देखि पारुछ। एभली भाव रे तुम आगरे 10टी नुआ स्लाइड आसी जिवो। वर्तमान नुआ नेथिबा स्लाइड रे किछि शेप तयारी करी सेथिरे फॉर्मेटिंग करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को शेप बॉक्स को नै ड्राइंग टूल बारे थिबा शेप बॉक्स को नै गोटे तरफ क्लिक कर जों भले एठारे रेक्टेंगल टूल को सिलेक्ट करा दैछि। तापरे तुम्हारा स्लाइड को आसी एठारे गोटे रेक्टेंगल तयारी कर जों भले वीडियो रे देखि पारुछ। एबे एथिरे फॉर्मेटिंग करिबा पई प्रथमे कलर ऑप्शन को जाई एठारे गोटे कलर सिलेक्ट कर
जोभले ठारे बिट मैप को सिलेक्ट करा जाइछि तापरे एठारे कलर स्टाइल को बाछिबा पई एठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक कर एठारे विभिन्न प्रकार स्टाइल अछि ए मध्यर गटे को सिलेक्ट कर तुमे देखि परिबो रेक्टेंगल मध्यर सेही कलर आसी जाइछि एबे तुमे आउ गोटे स्लाइड को सिलेक्ट कर द्वितीय स्लाइड टी को सिलेक्ट कर एवं पुनर्बार ड्रॉइंग टूल बार को जाओ एवं एठारो गोटे शेप को सिलेक्ट कर एठार तुमे जेकोणसी गोटे शेप को सिलेक्ट करि परिबो एठार गोटे वर्तमान शेप को सिलेक्ट कला परे ता परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को तुम्हारा स्लाइड को आनी सही चित्रटी को तैयारी कर एभली भाव एवं एथिरे फॉर्मेटिंग करिबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को एठारे कलर ऑप्शन को नहीं गोटे थर क्लिक कर एवं गोटे कलर ऑप्शन को सिलेक्ट कर तापरे कलर फिल करिया पई एठारो जकोनसी गोटे स्टाइल को बाछ तुम्हें देखि परिबो सही स्टाइल तुम्हारा शेप मध्य आसी जाइछि एबे तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट कर तापरे तुम्हारा कर्सर को पुनर्बार ड्रॉइंग टूल बार को नहीं आ गोटे शेप को सिलेक्ट कर तुम्हें चाहूबा जेकोसी गोटे शेप को सिलेक्ट कर तुम ये चेक कर पार ड्रॉइंग टूल बार रु के शेप तुम्हें चाहू छो एभली भाव तुम्हें जेकोसी गोटे शेप को सिलेक्ट कर तापरे तुम्हारा स्लाइड रे सही शेप टी को तैयारी कर जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखि पारछ या परे एतिर फॉर्मेटिंग करिवा पई एठारे तुम्हें आउटलाइन रो कलर को चेंज करि परिबो एवं एहा मध्ये कलर को फिल करिवा पई एठारे जकोनसी कलर को सिलेक्ट कर एवं सही कलर पई एठारे विभिन्न स्टाइल रहिछि तुम्हें गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर तुम्हें देखि पारिबो सही स्टाइल टी तुम्हारा शेप मध्य आसी जाइछि सही परी चतुर्थ स्लाइड को सिलेक्ट कर तापरे एथिरे आ गोटे शेप तैयारी करिबा पई तुम्हारा कर्सर को पुनर्बार ड्रॉइंग टूल बार को नहीं एठारे आ गोटे शेप सिलेक्ट कर एवं ताहाकु तुम्हारा स्लाइड रे तैयारी कर एभली भाव जो भाई वीडियो तुम्हें देखि पारु छ एवं एथिरे कलर फिल करिवा पई एठारे कलर को गोटे कलर को सिलेक्ट कर एवं ता पई एठार थिबा कलर गुड़िक मध्य जेकोसी गोटे कलर को तुम्हें बाछ तुम्हें देखि पारिबो सही कलर एठारे फिल हो जाइछि एबे सही परी इठारे स्क्रॉल बार को व्यवहार करी तल को आस एवं पंचम स्लाइड को सिलेक्ट कर तापरे पुनर्बार ड्रॉइंग टूल बार को जाई आउ गोटे शेप को सिलेक्ट कर एवं ताहाकु तुम्हारा स्लाइड रे तैयारी कर या परे एतिर कलर फिल करिवा पई इठारु जेकोनसी गोटे कलर को बाछ।
तुम इच्छा अनुसार गोटे कलर को बाछ यठारु एवं तुम्हें देखिपर ता तुम सेप मध्य फिल हो कलर टी से परी षष्ठ स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं ड्राइंग टूल बार को जाई आउ गोटे सेप को सिलेक्ट कर एवं ताकू तुम स्लाइड रे तैयारी कर जो भाई तुम वीडियो रे देखि पारुछ। एबे एथिरे फॉर्मेटिंग करिबा पई एठारे तुम्हें कलर ऑप्शन को जाई गोटे कलर ऑप्शन को सिलेक्ट कर जो भाई एठारे बीट मैप को सिलेक्ट करा जाई एवं एथिपाई थिबा कलर स्टाइल गुड़िक मध्य जेकोसी गोटे कलर को सिलेक्ट कर तुम इच्छा अनुसार तुम देखिपर से कलर टी तुम सेप मध्य फिल हो परवर्ती स्लाइड अर्थात सप्तम स्लाइड टी सिलेक्ट कर तापरे ड्राइंग टूल बार को जाई आउ गोटे सेप को सिलेक्ट कर यहपरी भाव ये आ गोटे सेप को सिलेक्ट कर एवं ताकू तुम स्लाइड रे तैयारी कर या परे एथिरे फॉर्मेटिंग करिबा पई तुम्हारो कर्सर को एठारे आउटलाइन कलर को चेंज करिबा पई एठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक कर एवं एठारे जेकोनसी गोटे कलर को तुम इच्छा अनुसार बाछ तापरे एथिरे कलर फिल करिबा पई एठारे जेकोनसी गोटे कलर को सिलेक्ट कर तुम्हें देखि पारिबो सही कलर टी तुम्हारा सेप मध्य फिल हो जाए अष्टम स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं सेप बॉक्स को जाई यठारु जेकोसी गोटे सेप को सिलेक्ट कर जो भाई गोटे स्टार को सिलेक्ट करा जाई तापरे इठारे तुम्हारा स्लाइड रे ताकू तैयारी कर एवं एथिरे फॉर्मेटिंग करिबा पई इठारे कलर को फिल करिया पई जेकोसी गोटे कलर को सिलेक्ट कर तुम्हें देखिपर से कलर टी तुम सेप मध्य इनसर्ट हो अर्थात फिल हो जापरी भाव तुम्हें स्लाइड गुड़िक विभिन्न प्रकार सेप तैयारी करी से फॉर्मेटिंग करी पारिबो। आसो वर्तमान आम ऑप्शन गुड़िक विषय शिखिबा आरंभ करिबा जे गुड़िक आज आम पढ़ा आम पॉइंट्स व्यवहार कहीं पॉइंट्स ऑप्शन व्यवहार करी तुम्हें जेकोसी कर्व लाइन किंबा पॉलीगन को रोटेट करी पारिबो अर्थात बुलाई पारिबो जहाँ को तुम्हें तुम स्लाइड रे तैयारी करी छो एवं यह सहित तुम्हें सेप को चेंज करी पारिबो एवं सेथिरे किछि पॉइंट्स को लगाई पारिबो। आस वर्तमान आमे एही वीडियो को देखिबा एवं पॉइंट ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाए ता शिखिबा। वर्तमान पॉइंट्स ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम्हें प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को ड्राइंग टूल बारे लाइन टूल को नहीं सिलेक्ट कर या परे तुम्हारा स्लाइड रे गोटे लाइन एही भाव टाण बर्तमान एथिरे पॉइंट्स ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम्हारा कर्सर को एडिट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे एठारे पॉइंट्स ऑप्शन ऊपर क्लिक कर यह द्वारा तुम्हें देखि पारिबो गोटे पॉइंट टूल बार आसी तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को यह ऊपर को नियो एठारे विभिन्न ऑप्शन रही इनसर्ट पॉइंट ऊपर क्लिक कर या परे तुम्हारा कर्सर को लाइन ऊपर को आनी तुम्हें जोठारे पॉइंट्स चाहो से गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखिपर गोटे पॉइंट्स आसी जापर आउ गोटे जगह क्लिक कर तुम्हें देखिपर आउ गोटे पॉइंट्स आसी जाइए। एवं पुनर्बार
तुम्हारो कर्सर को पॉइंट्स टूल को नहीं ये मूव पॉइंट उपरे क्लिक कर। एबे तुम्हें ये पॉइंट को जदि ऊपर को नौ तुम्हें देखी पारिबो एठारे ऊपर को आसी जाउछि या द्वारा गोटे नुआ शेप तयार होई जाइछि या को ऊपर को किंबा तळ को तुम्हें टाणी पारिबो एथि पई तुम्हारा टच पैड किंबा माउस रो बाम बटन को दबाई रखी तुम्हें या को टाणी पारिबो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि ए भली तळ को टाणी तुम्हें गोटे नुआ शेप तयार करि पारिबो। से भली जदि एठारे तुम्हें डिलीट पॉइंट उपर क्लिक करुछ तबे तुम्हें देखि पारिबो शेष पॉइंट टी डिलीट हो जाइछि जो भली वीडियो तुम्हें देखि पारुछ। से भली जदि एही पॉइंट उपर पुनर्बार क्लिक करुछ एवं पुनर्बार डिलीट पॉइंट उपर क्लिक करुछ तबे तुम्हें देखि पारिबो शेष पॉइंट टी मध्ये डिलीट हो जाइछि अर्थात तुम पाखरे पूर्व परि केवल सिंपल लाइन टी रहिछि। एबे पुनर्बार पॉइंट को इनसर्ट करिबा पई इनसर्ट पॉइंट को क्लिक कर एवं एठारे गोटे थर क्लिक कर से पई एठारे गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हारो लाइन ले दुईटी पॉइंट आसी जिवो। वर्तमान तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को पॉइंट टूल को नहीं पॉइंट टूल बार को नहीं एठारे मूव पॉइंट ऊपर क्लिक कर एवं तुम्हें पॉइंट को एपर भाव डाण को तुम्हें नहीं पार से ही लाइन उपरे जो भाई वीडियो देखिपार से तुम्हारा कर्सर को वर्तमान पॉइंट टूल बार को नहीं यठार स्प्लिट कर्व अच्छी या गोटे थर क्लिक कर एवं यही पॉइंट उपर जो तुम्हें तुम्हारे कर्सर को रखी तल को टाणु तुम्हें देखिपार यही पॉइंट टी अलग हो जाए अर्थात लाइन रु यह अलग भाग हो जो भाई वीडियो तुम्हें देखिपार एवं जदि तुम्हें गोटे लाइन को ऊपर को उठाउ तबे तुम्हें देखिपार दुईट लाइन ऊपर को जा भाई वीडियो तुम्हें देखिपार एवं पुनर्बार तुम्हारा कर्सर को पॉइंट टूल बार को नियो इठारे अन्य ऑप्शन अच्छी तुम्हें देखिपार कॉर्नर पॉइंट्स एवे जो तुम्हें प्रथम पॉइंट उपर तुम्हारा कर्सर को रखी या को यही पॉइंट पाख को नौ तुम्हें देखिपार यह आउ गोटे सेप तैयारी हो जाए वीडियो तुम्हें देखिपार ये बाहर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें यहाँ सेप टी चेक कर लाइन उपर गोटे थर क्लिक कर एबे तुम्हारा कर्सर को पुनर्बार पॉइंट टूल बार को नियो एठारे क्लोज बेजर ऑप्शन अच्छी एलिमिनेट पॉइंट्स अच्छी तुम्हें एठारे एलिमिनेट पॉइंट ऊपर क्लिक कले तुम्हें देखि पारिबो एबे एठारे तुम्हें क्लोज बेजर को क्लिक सिलेक्ट कर एवं तुम्हें देखिपार गोटे नुआ सेप आसी जाइए जो भाई वीडियो तुम्हें देखिपार एवं यह तुम्हें आउ गोटे स्थान को नहीं पार जो भाई वीडियो देखा जाइए तुम्हें आउ गोटे स्थान को नहीं पार एवं जो तुम्हें पॉइंट उपर तुम्हारा कर्सर को रखी ऊपर को उठाऊ तुम्हें देखिपार आउ गोटे इठारे लाइन आसी जाइए यह तुम्हें पूर्वपरि पूर्व स्थान को नहीं पार कि तुम्हें चाहूवा स्थान को नहीं रखिपार। वर्तमान तुम्हारा कर्सर को पुनर्बार पॉइंट्स टूल बार को नियो एवं एठारे ऑप्शन रही एलिमिनेट पॉइंट या उपरे क्लिक कले तुम्हें एठारे लाइन को कर्व करि परिबो जदि एठारे तुम्हारा कर्सर को रखी ऊपर को उठाउ तुम्हें देखि परिबो एठारे कर्व लाइन आसी जाइछि अर्थात लाइन बंका हो जाउछि जेमे तुम्हें वीडियो देखि परुछ एबले तुम्हें चेक करि परिबो या को तुम्हें चाहूवा सेप पर यापर भाव तुम्हें पॉइंट्स ऑप्शन को व्यवहार करी तुम्हारा लाइन किंबा कर्व किंबा पॉलीगन रे
तुम्हें पॉइंट्स आनी परिवो एवं ताहा द्वारा तुम्हें सेल्स तैयारी करी परिवो तुम्हें चाहुथिबा अनुजाई। परवर्ती ऑप्शन ग्लू पॉइंट्स रो अटे। कौन तुम्हें जानी छो आमे ग्लू पॉइंट रो व्यवहार काहें की करी थाओ? आमे ग्लू पॉइंट्स रो व्यवहार करी दुईटी शेप को जोड़ी परिवा। ग्लू पॉइंट्स एवं कनेक्टर रो व्यवहार करी आमे शेप गुड़ी को परस्पर मध्य रे जोड़ी परिवा। आसो वर्तमान ग्लू पॉइंट्स विषय रे अधिक जानिबा पई एही वीडियो देखिबा। वर्तमान ग्लू पॉइंट्स ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें गोटे नुआ स्लाइड को सिलेक्ट करो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। या परे ड्राइंग टूल बार को जाओ एवं गोटे शेप अर्थात एठारे रेक्टेंगल शेप को सिलेक्ट करो एवं तुम्हारा स्लाइड रे गोटे रेक्टेंगल तैयारी करो। तापरे आउ गोटे शेप को सिलेक्ट करो एठारे तुम्हें सर्कल किंबा ओवल तैयारी करि परिबो। एठारे गोटे ओवल किंबा सर्कल तैयारी करो। वर्तमान जदि तुम्हें एही शेप गुड़ी को सिलेक्ट करिबो तेबे तुम्हें देखि परिबो एहा उपरे पॉइंट्स आसुछि। जो भले वीडियो देखि परछ एहार आउटलाइन ले पॉइंट्स आसुछि। एबे एहा मध्ये रे पॉइंट्स आनिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो। तापरे ग्लू पॉइंट्स ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो। एबे तुम्हें देखि परिबो एठारे गोटे ग्लू पॉइंट्स रो टूल बार आसी। एबे पॉइंट्स को इनसर्ट करिबा पई एठारे इनसर्ट ग्लू पॉइंट ऊपर गोटे थर क्लिक करो। तापरे तुम्हारा शेप रो मझिरे गोटे थर क्लिक कर या द्वारा इठारे पॉइंट आसी जीव। से भली परवर्ती शेप टी को सिलेक्ट कर। तापरे ग्लू पॉइंट्स टूल बार रो इनसर्ट ग्लू पॉइंट ऑप्शन को जाई क्लिक कर एवं इठारे सर्कल मझिरे गोटे थर क्लिक कर या द्वारा इठारे गोटे ग्लू पॉइंट्स आसी जीव। वर्तमान एही दुईटी पॉइंट्स को कनेक्ट करिबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को ड्राइंग टूल बारे थिबा कनेक्टर ऑप्शन को नहीं गोटे थर क्लिक करो। या परे सही ग्लू पॉइंट ऊपर गोटे थर क्लिक करो। तापरे द्वितीय शेप रो ग्लू पॉइंट्स रे क्लिक करो। या द्वारा तुम्हें देखि पाइबो एठारे दुईटी ग्लू पॉइंट को कनेक्ट होई लाइन तैयारी हो जाइछि। जेउ भले तुम वीडियो देखि पारछ ए भले लाइन टी आसी जाइछि। वर्तमान तुम्हें याकु अंडू कर दियो एवं पुनर्बार एठारे तुम्हें देखि पारिबो एठारे तुम्हें चाहिले कनेक्टर को तुम्हें दुईटी शेप रो आउटलाइन को मध्य जोड़ी पारिबो कनेक्टर द्वारा। जो भली वीडियो रे एठारे दुईटी शेप रो आउटलाइन को कनेक्टर द्वारा जोड़ा जाइछि। एपरि भाबरे तुम्हें आउटलाइन को मध्य जोड़ी पारिबो। वर्तमान इठारे पुनर्बार एडिट मेनू को जाओ। तापरे ग्लू पॉइंट्स ऊपर क्लिक करो। एबे ग्लू पॉइंट्स रो टूल बार आसी जीव। एबे इनसर्ट ग्लू पॉइंट ऊपर गोटे थर क्लिक करो एवं इठारे प्रथम शेप रो इठारे एही जगह रे गोटे थर क्लिक करो। या द्वारा इठारे गोटे ग्लू पॉइंट्स आसी जीव एवं सेही परी तुम्हें द्वितीय शेप अर्थात सर्कल लो
एठारे आउ थरे क्लिक कर जेउठार तुम्हें पॉइंट्स दवा पई चाहौछ एवं याकु जोडिया पई चाहौछ। या परे ड्राइंग टूल बार को जाई कनेक्टर को कटे थरो क्लिक कर। या परे एई दुईटी शेप रो पॉइंट्स को जोडिया पई एठा को नै क्लिक कर एवं एई दुईटी को संयोग कर दियो जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ। एही परि भाबरे तुम्हें ग्लू पॉइंट्स द्वारा दुईट शेप को जोड़ी पारिबो लाइन द्वारा जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखि पारिल। कौन तुम्हें कही पारिबो आमे फील्ड ऑप्शन रो व्यवहार काहें कि करू एडिट मेनू रो फील्ड ऑप्शन को व्यवहार करी तुम्हें फील्ड ऑप्शन को एडिट करी पारिबो किंबा ताहार फॉर्मेटिंग को बदलाई पारिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो देखिबा एवं आमे फील्ड ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करिबा ता विषय अधिक सिखिबा। वर्तमान फील्ड ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर। तापरे फील्ड्स ऑप्शन को जाई इठारे डेट फिक्स्ड ऊपर क्लिक कर। या द्वारा तुम्हारा स्लाइड रे इठारे डेट इनसर्ट होई जिवो एवं या को आनी इठारे रख तुम्हें जोंठारे या को चाहू छो तुम्हें देखि परिवो इठारे डेट इनसर्ट होई जाई छी एवं एहार फॉर्मेट को हमें चेंज करिबा। सेतिपाई प्रथमे तुम्हें आउ गोटे फील्ड को इनसर्ट कर। एथिपाई इनसर्ट ऑप्शन को जाई फील्ड ऑप्शन को जाओ एवं एठारे टाइम फिक्स्ड ऊपर क्लिक कर। या द्वारा एठारे टाइम इनसर्ट होई जिवो एवं यह को आनी तुम्हें इठारे डेट पाखरे रख जो भाई वीडियो रे देखा जाइपरी। आ गोटे फील्ड को इनसर्ट करने पुनर्बार इनसर्ट मेनू को जाओ तापरे फील्ड ऑप्शन को जाओ एवं इठारे पेज नंबर को क्लिक कर। इठारे पेज नंबर इनसर्ट हो जिवो एवं यह को आनी इठारे रख। वर्तमान यही फील्ड रो फॉर्मेट चेंज करिबा पई प्रथमे डेट को सिलेक्ट कर। तापरे एडिट ऑप्शन को जाओ एवं इठारे फील्ड ऑप्शन को गोटे थर क्लिक कर। या द्वारा तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें देखि परिबो एठारे फिक्स टाइप किंबा वेरिएबल रही एवं तापा एठारे फॉर्मेट विभिन्न प्रकार रही तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करी या को तुम्हें बाछि परिबो क्यों प्रकार फॉर्मेट तुम्हें चाहूछ। तापरे ओके ऊपर क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो यार फॉर्मेट चेंज हो जाइछि डेट रो सेपरे टाइम को सिलेक्ट कर। तापरे एडिट मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर। तापरे फील्ड्स ऑप्शन को गोटे थर क्लिक कर। या परे एठारे टाइम रो फॉर्मेट चेंज करिबा पई एठारे फॉर्मेट रे विभिन्न प्रकार टाइम फॉर्मेट रही छि एठारे जे कोनसी गोटे को सिलेक्ट कर। तापरे ओके बटन को क्लिक कर। तुम्हें देखि परिबो एठे टाइम रो फॉर्मेट मध्य चेंज हो जाइछि। एबे तुम्हें पेज नंबर सिलेक्ट कर। एबे तुम्हें देखि परिबो जदि तुम्हें एडिट मेनू को जाई क्लिक करुछो तेबे इठारे फील्ड्स ऑप्शन हाइलाइट हेउ नाही कारण पेज नंबर डिफॉल्ट फॉर्मेट रे अछि। एही परि भाबरे तुम्हें फील्ड्स ऑप्शन रे व्यवहार करी तुम्हें फील्ड गुड़ी करो
फॉर्मेट को परिवर्तन करी परिबो। वर्तमान आमे व्यू मेनू रो रही जाइतिबा ऑप्शन गुड़ी का विषय रे सिखिबा। कौन तुम्हें समझते व्यू मेनू रो समस्त ऑप्शन गुड़ी को मने पकाई परिबो जेउ गुड़ी को तुम्हें इंप्रेस मॉड्यूल रो प्रथम भाग रे सिखिथिलो। तुम्हें व्यू मेनू रो किछि ऑप्शन गुड़ी को सिखिथिलो जेमिति कि नॉर्मल आउटलाइन एवं हैंडआउट इत्यादि विषय रे सिखिथिलो एवं तुम्हें टूल बार रो हाइडिंग एवं अनहाइडिंग ऑप्शन विषय रे मध्ये सिखिथिलो। आसो वर्तमान आमे व्यू मेनू रो रही जाइतिबा ऑप्शन गुड़ी को विषय रे सिखिबा। कोन तुम्हें कहि परिबो आमे स्लाइड मास्टर काहे की व्यवहार करू जेतेबेले तुम्हें गोटिए फॉर्मेट किंबा सेटिंग को रखिबा पई चाहू छ जहा को तुम्हें तुम्हारो समस्त स्लाइड रे व्यवहार करिबा पई चाहू छ सेतेबेले तुम्हें स्लाइड मास्टर रो व्यवहार करिबो एवं तापरे तुम्हें तुम्हारो स्लाइड रे एही मास्टर फॉर्मेट गुड़ी को किंबा सेटिंग लगाया पई स्लाइड मास्टर रो व्यवहार करो। आसो वर्तमान आमे एही वीडियो देखिबा एवं स्लाइड मास्टर रो व्यवहार विषय रे एथिरु सिखिबा। वर्तमान स्लाइड मास्टर ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई एबे इठारे टाइटल जगह रे इठारे तुम्हें किछ टाइटल टाइप करो जों बोले इठारे टाइप कराई छि कंप्यूटर तापर इठारे टेक्स्ट जगह रे इठारे तुम्हें किछ टेक्स्ट टाइप करो जहा कि तुम्हें जों टाइटल दिछ से संबंध रे इठारे किछ लाइन टाइप करो जों बोले वीडियो रे इठारे टाइप कराई छि कंप्यूटर इज एन इलेक्ट्रॉनिक मशीन एबोले बारे तुम्हें इठारे किछ टेक्स्ट अर्थात लाइन टाइप करो एबोले बारे इठारे किछ टाइप करो जों बोले वीडियो रे देखा जाय छि एबोले इठारे टाइप करो वर्तमान एठारे आ गुटे नुवा स्लाइड को इंसर्ट करो एथि पई स्लाइड पेन ऊपर राइट क्लिक करो तापर न्यू स्लाइड ऊपर क्लिक करो एवं एठारे टाइटल जगह रे तुम्हें किछि टाइटल टाइप करो जे भले एठारे टाइप कराई छि सीपीयू एबले आबे रे टाइटल इंसर्ट करो एवं टेक्स्ट जगह रे एठारे किछि टेक्स्ट टाइप करो सीपीयू संबंध रे एभली भाव टाइप करो जो भाई इधर टाइप कराई सीपीयू इज स्टैंड फॉर सेंट्रल प्रोसेस यूनिट से भाई आ गोटे लाइन इनसर्ट करो से भाई आ गोटे लाइन टाइप करो इट इज ब्रेन ऑफ़ द कंप्यूटर एभली भाव तुम्हें सीपीयू संबंध में किसी टाइप करिपारिबो एभली भाव सीपीयू इज स्टैंड फॉर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट एवं इट इज ब्रेन ऑफ़ द कंप्यूटर एबे से भली आ गुटे नुवा स्लाइड इंसर्ट करिया पई एटा राइट क्लिक करो तापरे न्यू स्लाइड ऊपर क्लिक करो एवं एठारे टाइटल जगह रे एठारे टाइप करो मॉनिटर एवं एठारे टेक्स्ट जगह रे आ गुचे टेक्स्ट टाइप करो
मॉनिटर संबंध रे एठारे किसी टाइप कर जो भाई टाइप कराई एठारे मॉनिटर इज आउटपुट डिवाइस से भले आउ गोटे लाइन टाइप कर व्हिच डिस्प्ले द वर्क द टास्क व्हिच हैज डन सीपीयू एभली भाव में तुम्हें मॉनिटर संबंध में किसी टाइप कर पार तुम्हें चाहिए इतने किसी परिवर्तन मध्य कर स्लाइड रे जो भाई ये शेष लाइन टी तुम्हें चाहिए हटाई दे पार या तुम्हें देखिपर तीनोटी स्लाइड इनसर्ट होबे तुम्हारे कर्सर को व्यू मेन्यू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर मास्टर ऑप्शन को जाओ एवं ये स्लाइड मास्टर ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखिपर ये मास्टर पेज ओपन हो तुम्हें देखिपर ये फॉर्मेटिंग करने तुम्हें प्रथम टाइटल ऑप्शन रे टेक्स्ट को सिलेक्ट कर तापर फॉन्ट कलर ऑप्शन को जाई जाए गोटे कलर को सिलेक्ट कर जो कलर तुम्हें चाहछ एवं यहाँ बोल्ड करने बोल्ड उपर क्लिक कर एवं यार फॉन्ट साइज को तुम ये सिलेक्ट कर साइज को सिलेक्ट कर पार तुम्हें चाहूबा साइज अनुजाई एवं ताको अंडरलाइन कर पार यार एवं से भाई टेक्स्ट जगार ये टेक्स्ट फॉर्मेटिंग करने यार प्रथम लाइन टी सिलेक्ट कर एवं यहाँ इटालिक करने इटालिक उपरे क्लिक कर तापर फॉन्ट कलर ऑप्शन को जाई यार जेकोसी गोटे कलर को सिलेक्ट कर एवं ताकु बोल्ड करने बोल्ड ऑप्शन उपरे क्लिक कर सही परी तुम्हें अन्य लाइन गुड़ी को सिलेक्ट कर पार एवं एथेर फॉर्मेटिंग करने फॉन्ट कलर ऑप्शन को जाई जेकोसी कलर को सिलेक्ट कर एवं ताकु अंडरलाइन कर पार वर्तमान तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को एठारे व्यू मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे मास्टर ऑप्शन को जाओ एठारे मास्टर एलिमेंट्स ऊपर क्लिक कर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे स्लाइड नंबर डेट एंड टाइम फुटर या को सिलेक्ट कर तापरे ओके बटन ऊपर क्लिक कर एबे इठारे देखी पारिबो स्लाइड रो तळे इठारे आसी जाइछि एबे इठारे डेट को इठारे इनसर्ट कर इथिपय इठारे डेट टाइप करि पारिबो जोंभळी वीडियो रे इठारे डेट टाइप करा जाइछि से भळी इठारे फुटर जगह रे फुटर टाइप करबा पई इठारे सीएस जोंभळी वीडियो रे टाइप करा जाइछि इठारे फुटर टाइप कर तापरे इठारे पेज नंबर पई इठारे पेज नंबर टाइप कर वर्तमान जो तुम्हें एठारे क्लोज मास्टर व्यू को क्लिक करुछ तबे तुम्हें देखिपर तुम्हारा स्लाइड गुड़िक जो तीनो स्लाइड इनसर्ट कर तुम्हें दे फॉर्मेट अनुजाई से फॉर्मेटिंग हो जो भाई तुम्हें मास्टर स्लाइड रे फॉर्मेटिंग तुम्हें देखिपर ये से भाई फॉर्मेटिंग हो जदि तुम्हें इठारे स्लाइड रो लेआउट को चेंज करुछ तेबे तुम्हें देखिपर तुम्हें जो भी लेआउट देउछ सही अनुजाई फॉर्मेटिंग परिवर्तन होना फॉर्मेटिंग समान रहुछि जे तुम्हें इठारे कौन से भी तुम्हें लेआउट चेंज करुछ स्लाइड गुड़ी करे तेबे तुम्हें कहिथिबा फॉर्मेटिंग अनुजाई फॉर्मेटिंग समान रहुछि टेक्स्ट रो एभली भाव में तुम्हें मास्टर स्लाइड ऑप्शन रो व्यवहार कर पारिबो कौन तुम्हें कही पारिबो आमे कलर एवं ग्रे स्केल ऑप्शन रो व्यवहार कहीं करी थाउ कलर एवं ग्रे स्केल रो ऑप्शन रो साहाज्य रे तुम्हें तुम्हारा स्लाइड रो बाहर पाख को कलर करी पारिबो एवं एहा को कला एवं धला करी पारिबो।
आस वर्तमान आमे एही वीडियो देखी कलर एवं ग्रे स्केल ऑप्शन को केमिति व्यवहार करा जाय सिखिबा। वर्तमान ग्रे स्केल ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू को नै क्लिक करो, तापरे कलर ग्रे स्केल ऑप्शन को जाओ। इठारे प्रथमे तुम्हें देखिपारिबो कलर ऑप्शन सिलेक्ट होई अछि, अर्थात तुम्हारा चित्रटी को तुम्हें कलर आकार देखिपारुछ। वर्तमान तुम्हें तुम्हारा चित्र को सिलेक्ट करो, तापरे व्यू मेनू को जाए गोटे थर क्लिक करो, तापरे कलर ग्रे स्केल ऑप्शन को जाओ। एबे इठारे ग्रे स्केल ऑप्शन को क्लिक करो, तुम्हें देखिपारिबो तुम्हारा चित्रर कलर परिवर्तन होई ग्रे होई जाई छि, जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि परुछो। से भली पुनर्बार तुम्हारा कर्सर को नहीं व्यू मेनू को गोटे थर क्लिक करो, तापरे कलर ग्रे स्केल ऑप्शन को जाओ। एबे इठारे तुम्हें ब्लैक एंड व्हाइट ऑप्शन को सिलेक्ट करो, तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा चित्र ब्लैक एंड व्हाइट होई जाई छि, जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि परुछो। एही परि भाबरे तुम्हें ग्रे स्केल ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो, एवं जदि तुम्हारा चित्र को पूर्व अवस्था को आणिबा पई चाहिबो तबे पुनर्बार व्यू मेनू को जाओ, तापरे कलर ग्रे स्केल ऑप्शन को जाओ। एबे इठारे कलर ऑप्शन को सिलेक्ट करो, यह द्वारा तुम्हारा चित्र कलर होई जिवो पूर्व भळी जेउ भळी यहा पूर्वरु थिला। एही परि भाबरे तुम्हें ग्रे स्केल ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें कमेंट्स विषय रे सिखिबो। कमेंट्स ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा स्लाइड विषय रे कमेंट दे परिबो, एवं व्यू मेनू रो कमेंट ऑप्शन को व्यवहार करी तुम्हें कमेंट बॉक्स को लुचाई परिबो किंबा देखाई परिबो। आसो आमे एही वीडियो देखी कमेंट्स ऑप्शन केमिति व्यवहार करा जाय ता सिखिबा। वर्तमान कमेंट्स ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई, अर्थात तुम्हारा चित्र रे किछि कमेंट लगाइबा पई, प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नै गोटे थर क्लिक करो, तापरे एठारे कमेंट ऑप्शन को गोटे थर क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो एठारे गोटे कमेंट बॉक्स आसी जाइछि, एवं तुम्हें एठारे कमेंट टाइप करि परिबो जहाँ तुम्हें टाइप करिया पई चाहुछो, जे भली तुम्हें वीडियो देखि पारुछो एठारे टाइप करा जाइछि इम्प्रेस क्लास 5, ए भली तुम्हें टाइप करि परिबो, तुम्हें जहाँ टाइप करिया पई चाहुछो अर्थात कमेंट रे जहाँ लखिया पई चाहुछो। ए भली भाबरे तुम्हें आउ किछि मध्ये टाइप करि परिबो, जो भाई टाइप कराई दिस इज स्लाइड नंबर 2। वर्तमान तुम्हें जदि गोटे थर बाहर क्लिक करुछ यही बॉक्स रो बाहर, तेबे तुम्हें देखि पारिब ए बड़ बॉक्स टी हटि जाइए छोट बॉक्स अच्छी, यहाँ पर क्लिक कले तुम कमेंट रो बॉक्स टी ओपन हो जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ। जदि यहाँ को तुम्हें लुचाइबा चाहिब तेबे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो, तापरे कमेंट ऑप्शन को जाए गोटे थर क्लिक करो, तुम्हें देखि पारिब एठारे कमेंट बॉक्स टी लुचि जाइछि, एवं यहाँ को पुनर्बार पाया पई पुनर्बार व्यू मेनू को जाए गोटे थर क्लिक करो, तापरे कमेंट ऑप्शन को क्लिक करो, एठारे छोट बॉक्स टी आसी जिवो एवं या ऊपर क्लिक कले कमेंट रो बॉक्स टी ओपन होई जिवो, जे भली तुम्हें देखि पारु छो। एबे एठारे गोटे ड्रॉप डाउन बटन रही छि, या ऊपर क्लिक करी तुम्हें एठारे कमेंट को डिलीट करि परिबो किबा डिलीट ऑल कमेंट करि परिबो, जे भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो। एही परि भाबरे तुम्हें कमेंट ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। तुम समस्त मन अच्छी नेविगेटर ऑप्शन द्वारा कौन होई थाए, एवं
आमे एहाकु काहेकि व्यवहार करिथाउ नेविगेटर ऑप्शन रो व्यवहार करी तुमे ऑब्जेक्ट्स ड्राइंग टेबल इत्यादि विषय रे सूचना पाई परिबो जहां तुमर इंप्रेस फाइल रो स्लाइड रे इंसर्ट होई छी गोटिए स्लाइड रो अन्य गोटिए स्लाइड को जीवा पाई तुमे नेविगेटर ऑप्शन रो मध्य व्यवहार करी परिबो तुमे नेविगेटर पाई शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस F5 प्रो मध्यम व्यवहार करी परिबो नेविगेटर ऑप्शन व्यवहार केमिति करा जाय ता विषय रे अधिक सिखिबा पई एही वीडियो को देखो वर्तमान नेविगेटर ऑप्शन रो व्यवहार करबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू को नै गटे तरह क्लिक करो ता परे एठर थिबा नेविगेटर ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउठे देखि परिबो एठारे तुम्हारा समस्त स्लाइड गुड़िक अच्छी एक रु एगार पर्यंत एवं ऊपर एठार ऑप्शन रही प्रीवियस नेक्स्ट स्लाइड प्रथम स्लाइड लास्ट स्लाइड जदि एठारे नेक्स्ट स्लाइड ऊपर क्लिक करछ तबे परवर्ती स्लाइड आसीबो एवं लास्ट स्लाइड ऊपर क्लिक करले शेष स्लाइड आसीबो एवं प्रीवियस स्लाइड ऊपर क्लिक करी तुम्हें स्लाइड गुड़िक तुम्हें गोटे गोटे करी चेक करी परिबो एवं जदि प्रथम स्लाइड ऊपर क्लिक करछ तबे एहा प्रथम स्लाइड पाखु आसी जिवो से भली नेक्स्ट स्लाइड कले एहा गोटे गोटे स्लाइड आगु को बढ़िबो जहाँ को तुम्हें चेक करी परिबो से परी लास्ट स्लाइड ऊपर क्लिक कले एहा पुनर्बार शेष स्लाइड को आसी जिवो जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो एवं एठार गोटे ऑप्शन रही छि सो शेप्स एवं ड्रैग मोड एठारे सो शेप्स रे जदि तुम्हें ऑल शेप्स रे क्लिक करु छो तबे तुम्हें देखि पारिबो एठारे क्लास वाइज रही छि एठारे प्रत्येक स्लाइड पई केतोटी शेप अछि ता तुम देखि पारिबो जेमते कि स्लाइड 1 रे दुईटी शेप स्लाइड 3 रे गोटिए जेम परी एटारे स्लाइड 2 रे गोटिए स्लाइड 3 रे गोटिए स्लाइड 4 रे गोटिए एवं स्लाइड 5 रे मध्ये गोटिए स्लाइड अछि तुम एठार देखि पारिबो केउं स्लाइड रे केतोटी शेप अछि ता एठार चेक करि पारिबो गोटिए गोटिए स्लाइड रे तुम क्लिक करी जेम भले तुम वीडियो रे देखि पारु छो से परी जदि एठारे तुम्हें नेम शेप्स ऊपर क्लिक करु छो तबे एठारे स्लाइड गुड़ी को आसी जिवो जे भली तुम वीडियो रे देखि पारु छो एई परी भाबरे तुम्हें नेविगेटर ऑप्शन को व्यवहार करी स्लाइड गुड़ी को चेक करि परिबो वर्तमान तुम्हें जूम ऑप्शन विषय रे सिखिबो तुम्हें जूम ऑप्शन रो व्यवहार द्वारा स्लाइड रो लेआउट को बढ़ाई परिबो किंबा कमाई परिबो सेठारे विभिन्न प्रकार जूम ऑप्शन रही थाए एवं तुम्हें तुम्हार स्लाइड लेआउट को वेरिएबल किंबा ऑप्टिमल फिट किंबा विड्थ फिट इत्यादि करि परिबो एही ऑप्शन रो व्यवहार विषय रे अधिक सिखिबा पई एही वीडियो को देखो वर्तमान जूम ऑप्शन रो व्यवहार करबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो तापरे एठारे शेष ऑप्शन रही छि जूम रो या को गोटे थर क्लिक करो तुम अगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउथे तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही छि जदि तुम्हें ऑप्टिमल ऑप्शन ऊपर क्लिक करूछ एवं तापरे ओके ऊपर क्लिक करूछ तबे तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा इमेज रो साइज बड़ हो एवं यहाँ को तुम्हें भल भाव देखि पार जो भाई वीडियो रे देखि पार से पुनर्बार व्यू मेनू को जाए गोटे थर क्लिक करो तापर पुनर्बार जूम ऑप्शन को आसी गोटे थर क्लिक करो एबे एठारे तुम्हें फिट विड्थ एंड हाइट को क्लिक करो
तापर ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर। एबे तुम्हें देखिपार तुम्हारा चित्रर साइज स्लाइड रो हाइट एवं विड्थ सह फिट हो रही जहाँ को तुम्हें चेक कर पार। एबे पुनर्बार व्यू मेनू को जाओ, तापर जूम ऑप्शन को क्लिक कर। एबे इठारे परवर्ती ऑप्शन अच्छी फिट विड्थ, यहाँ को सिलेक्ट कर। तापर ओके बटन को प्रेस कर। तुम्हें देखिपार एथेरे कौन सी चेंजेस होई नहीं, कारण यह पूर्वर विड्थ सह फिट होई अच्छी। एबे पुनर्बार व्यू मेनू को जाओ, तापर जूम ऑप्शन को क्लिक कर। एबे इठारे 100% रो ऑप्शन रही परवर्ती ऑप्शन, यह को क्लिक कर। तापर ओके बटन को प्रेस कर। तुम्हें भी देखिपार तुम्हारा चित्रर साइज 100% अर्थात नॉर्मल अवस्था रे अच्छी जहाँ तुम्हें भल भाव चेक कर पार। एबे पुनर्बार व्यू मेनू को जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर। एबे जूम ऑप्शन को क्लिक कर। एबे तुम्हें इठारे वेरिएबल ऑप्शन को क्लिक कर एवं इठारे ड्रॉप डाउन आइकन रही इठारे अप एरो की को प्रेस करी तुम्हें पेज रो साइज को बड़ा करी परिबो किंबा छोटा करी परिबो। एबे यार साइज को बढ़ाई 145 कर, तापर ओके बटन को प्रेस कर। तुम्हें देखी परिबो इठारे यहा बड़ा होई जाइछि एवं तुम्हें देथिबा साइज अनुसार यहा होई जाइछि। एबे पुनर्बार तुम्हारा कर्सर को व्यू मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर, तापर पुनर्बार जूम ऑप्शन को क्लिक कर। एबे यार साइज को इठारे डाउन एरो की को प्रेस करी यार साइज को कमाओ जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। एवं यार साइज को कमाई इठारे 63% कर, तापर ओके बटन को प्रेस कर। तुम्हें देखिपार तुम्हारा चित्र साइज पूर्वर जहाँ थिला ताठार आसी जाइछि। एहिपरि भावे तुम्हें जूम ऑप्शन रो व्यवहार करिपरिबो। आजर क्लास यही शेष है। तुम्हें माने समस्ते तुम्हारा इम्प्रेस फाइल को बंद कर एवं तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भावे बंद कर। आज क्लास रे तुम्हें समस्ते एडिट एवं व्यू मेनुर रही किसी ऑप्शन विषय शिखिल, जमीती कि पॉइंट्स, ग्लू पॉइंट्स, फील्ड, लिंक, प्लग इन, इमेज मैप इत्यादि विषय शिखिल एवं व्यू मेनुर रही ऑप्शन विषय शिखिल, जमीती कि मास्टर स्लाइड, कलर किंबा ग्रे स्केल, गाइड, कमेंट्स, नेविगेटर एवं जूम विषय शिखिल। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती